राघव सर, रेन इंडस्ट्रीज देखिए एक बार। एलेक्स सर, पिछले सितंबर से ये कंसोलिडेट कर रहा है स्टॉक और एक बुलिश कैंडल जरूर आई थी पिछले दिनों, उसको भी नेगेट कर गया है स्टॉक और करंट लेवल्स पे ये अवॉइड ही है मेरे ख्याल से। अगर आपका अगर व्यू थोड़ा सा होराइजन 6 मंथ्स प्लस है तो आप बाय करके जा सकते हैं। अगर कोई स्विंग ट्रेडिंग के लिए इसमें बाइंग एक्सपेक्ट कर रहा है, मैं उनके लिए अवॉइड दे रहा हूँ। अगर आप होराइजन अपना 6 से 8 महीने का कर लेते हैं तो आप डेफिनेटली इसको बाय कर सकते हैं। टारगेट्स के लिए आप इसका जो नेक्स्ट प्रीवियस स्विंग हाई था 200 रुपीज का, 200 के आसपास आप वहां पे इसका टारगेट रख सकते हैं। और स्टॉप लॉस के लिए डेली क्लोजिंग बेसिस पे 162 का स्टॉप लॉस आप रखें। 6 से 8 महीनों तक के टाइम ड्यूरेशन के लिए इसको होल्ड करें। बट अगर कोई छोटे ड्यूरेशन के लिए इसको कोई ट्रेड करना चाहता है तो उनके लिए अवॉइड। ये है रेन इंडस्ट्रीज पे व्यू।